ये टीम हारी है, मरी नहीं, बर्फ की डरी नहीं तो धूप से गुजर जाएगी और यही जज्बा होना चाहिए। आखिरी मौके तक हार नहीं मानी और देखिए इंग्लैंड के चेहरों के ऊपर जितने भी सपोर्टर्स हैं कितनी संजीदगी। इनको कहते हैं सोते उड़ जाना, ऐसी कहती है तो यहाँ हवाइयाँ उड़ी हुई हैं कहीं ना कहीं। संदेश जो है वो हर सपोर्टर के मन में उत्पन्न कर दिया है और ये बहुत बड़ी चीज है भारतीय टीम के लिए।